औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपना देश नज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं सोना मेज़बान रहीम शौकत रुपयाल ते कैमरामैन मोहम्मद एहसान तुसां दी खिदमत च हाज़र हां इक नई वीडियो नाल। जैसे तुसें पता कि 2010 या 11 च अप्रेजिंग होई सी मंगला डैम नी, जिसने बिच तूं काफ़ी मकानात, मसाजिदां, दरबारां, स्कूल बकायदा कॉलेज जेह्ड़े सुना कॉलेज तो कौन सुनी थे, लेकिन स्कूल वगैरह जेह्ड़े सुना मंगला डैम नी नज़र होए सुन। तो जिसने हुकूमत मुआवजे वगैरह भी ज़मीनां भी दित्तियां सुन। ओह् पर कैफ अलहदा गल्ल है कि ओह् किस तरीके नाल क्या सिलसिला होया, इंतजामिया ने मिसाल जो कुछ भी है सुनो अलहदा इंशाल्लाह गल्ल होसी। लेकिन इस टाइम असां मौजूद हाँ पन्याम पर। पन्याम सैड पर तुसां की अप्रू व्यू भी सारा दस्सां कि कित्थे तक मंगला डैम नी अप्रेजिंग होई है, कुत्थे तक पानी गया। क्योंकि काफ़ी सोशल मीडिया पर खास तौर जेह्ड़े सारे भैन भ्रा बाहर बैठे सुन काफ़ी फिक्रमंद सुन असां वास्ते, चकसवाड़ी वास्ते, डडियाल दिग्गर लोकां वास्ते कि डैम विच कोई सैलाब आया जिसने विच चकसवारी रुड़ी जासी, डडियाल रुड़ी जासी, फलाना है उसी। अल्लाह ना करे ऐसा कुछ भी नहीं होई सकना। मंगला डैम जितना भी मर्जी चढ़े, ना ही चकसवारी की कुछ होई सकना, ना ही डडियाल की। कियां जेल्लै भी मंगला डैम नी अप्रेजिंग होनी है, इस पानी ना इजाफा होना, खुद ब खुद जरा ना ओह् जेलमदार जरा ना पानी चला जाना वा। इसने कोई चकसवारी या जरा ना डडियाल की नुकसान नहीं होना। दुआ करो अल्लाह ताला रहम करो फरमाउन ते सारे जेह्ड़े जलम ने भैन भ्रा न अल्लाह ताला उन्हें की अपने ईमान च रखोन ते इस सलाबी रेला दुआ करो ऐसा कोई अख्तियार ना करे जिसने चूँ उन्होंने जान की, उन्होंने माल की, उन्होंने मकरात की भी नुकसान होवन। लेकिन फिर भी इंतजामिया वाले उन्होंने की फ़ौरन जेह्ड़े सुन डैम ने किनारे किनारे मकान, क्योंकि तुसें पता कि ज़मीन अपने मकाना लोग प्यार मुहब्बत करन, जेल्लै भी डैम थोड़ा जा ढलना वापस आई जाने उन्होंने मकाना च। लेकिन फिर भी इंतजामिया पुलिस वाले दिग्गर बापटा जितने भी आला अफसरान सुना कोशिश की कि असें इत्थूं बंदे कड्ढां सैड पर सेफ जगह पर मूव किया ने। तो ऐसी कोई सोशल मीडिया काफ़ी क्योंकि बहस छिड़ी हुई है यूट्यूब पर भी, फेसबुक पर भी कि मंगला डैम सैलाब आई गया, चकसवारी की नुकसान होना पाया, उसी नुकसान उसी नुकसान नहीं होने। लेकिन एक पन्याम ने जेह्ड़ा डैक है उसी सख्त खतरे ने खतरा भी लगना पाया क्योंकि उसने थोड़े जे जेह्ड़े सुनना सैड परों बटे काफ़ी नुकसान होना पाया। वही असां हुकूमत ने अग्गें अपील करने कि जल्द ब जल्द इसनी हिफाजती बंद बनया जाए, इसी कुछ ना कुछ इसने वास्ते किया जाए। इस टाइम जेह्ड़े ना असां नाल बिलाल चौधरी बिलाल साहब मौजूद न, जिन्हें असां की पूरा इलाका विजिट कराया। तो तुसां जेह्ड़ा अप्रू व्यू भी इंशाल्लाह असां तुसां की मिरपुर तो किन्नी डडियाल चकसवारी सारा व्यू भी चेक करा असां। इस टाइम बिलाल साहब मौजूद ने, कुछ चंद सवाल ही पुछां डैक ने मुतल्लिक कि हुकूमत इत्थै कोई बंदा आया या नहीं आया। दूसरा काफ़ी नुकसान भी होए गए, इक इत्थै फूड रेस्टोरेंट सी उसकी भी नुकसान होया, ओह् भी गल करसां। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सब तो पहले बिलाल साहब बहुत शुक्रिया। दूसरा असां की पहला सवाल दसी ओड़ो कि कोई आला अफसरान कोई पुलिस, दूसरा पुलिस ना कोई इंतजामिया ना या कोई वज़ीर, कोई मशीर, कोई MLA कोई इधर आए ना कोई लोकां नी हाल पुछने वास्ते या डैक ने मतलब कोई पुछने वास्ते? सर जित्थै जियां असें जेल्लै मैं डैक ना कोई पुच्छने वास्ते कोई बंदा नहीं आया और डैक इक तरफों मुकम्मल तबाह हो गया और खतरा है ये रास्ता पन्याम ना बंद ना हो जाए। तो दूसरा असां ये दसी ओड़ो खुदा न खास्ता अल्लाह ना करो डैक त्रुटी जाए तो इसने इस इलाके की या चकसवारी बाज़ार की कोई नुकसान होना? बिल्कुल सर, चकसवारी बाज़ार की तो नहीं होना, पन्याम की ज़रूर होना क्योंकि पन्याम ना एक वाहिद रास्ता आ, इस तो अलावा पन्याम ना कोई रास्ता नहीं। ठीक है। दूसरा असां तक्या कि KFC भी वो काफ़ी उसे नुकसान होया, जिस जरा और भी मकान सुनने के नुकसान होया। तो KFC इस टाइम बंद किया भी नहीं है, कम जारी होता है? कोई पता नहीं सर उसने बारे च। चलो तो दूसरा तुसां सारा इलाका चेक करो। दूसरा महला राजगान जिसी आखिया जाना, उत्थै भी थोड़ा जा नुकसान होया, सड़क ना नुकसान होया और मकानात ना नुकसान नहीं होया। उत्थै भी थोड़ा जा निक्का जा डैक इ'यां बनेआ उसी उसी थोड़ा नुकसान होया। तो दुआ करो अल्लाह ताला रहम करो फरमाउन ते तुसां मुकम्मल व्यू चेक करो इस वीडियो च। तो तुसां आपूं पता लगी जासी कि कित्थै क्या नुकसान होना पाया, कितना मंगला डैम चढ़िया। तो असां इत्थै इजाज़त किनसां, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करे, वीडियो अगर पसंद आई लाइक करी ओड़े, कमेंट्स करी ज़रूर दस्सेआ कि वीडियो कैसी लगी है। तो होई सकेआ ते अग्गें दोस्तां नाल भी शेयर करी ओड़े। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द नई वीडियो मिलसां, तब तक फ़ी अमानिल्लाह।
नहीं सिंपल जी यहाँ किन्ने ज़्यादा बरीकी नहीं जाना मैं आराम नाल घर जी कैंटी च बनाई के लगे